वफादार बिल्ली और अमीना। अमीना एक सच्ची और नमाजी मुस्लिम लड़की थी। वो हर रोज सुबह उठकर अल्लाह से दुआ करती और फिर अपने काम में लग जाती। एक दिन बारिश के बाद उसे मस्जिद के पास एक भूखी बिल्ली मिली। अमीना ने उसे दूध दिया। वो बिल्ली रोज अमीना का इंतजार करने लगी। समय बीतने के साथ बिल्ली अमीना की सच्ची दोस्त बन गई। एक दिन अमीना रास्ता भटक गई और डर गई। तभी वही बिल्ली जोर जोर से म्याऊं करती हुई आगे आगे चलने लगी। अमीना उसके पीछे चली और सुरक्षित घर पहुंच गई। अमीना ने अल्लाह का शुक्र अदा किया और समझ गई कि रहमदिली कभी बेकार नहीं जाती। सीख: अल्लाह दया करने वालों की मदद किसी न किसी जरिए से जरूर करता है।